जो भाई लोग, आज हम फिर से बनाने जा रहे हैं एक भूतिया वीडियो। आज मेरे साथ है मेरा भाई, मैं ये मेरा नाम है मणि। यो तो यो गाइस, अब शुरू करते हैं हम। ये घर बहुत ही डरावना है। इसमें है कि 3-4 सालों से इसमें भूत ही घूमा करते हैं और यहाँ कोई आदमी का नाम निशान नहीं है। ओ भाई, वो क्या था गाइस? मेरी फ्लैश लाइट बंद हो गई। ये क्या हुआ? ओ मणि गायब हो गया। तो गाइस, मणि गायब हो गया। हम मणि को छोड़े जा रहे। वो देखिए गाइस, क्या हुआ? वो देखिए तो गाइस, मुझे बहुत डर लग रहा है। मुझे बहुत ज़्यादा डर लग रहा है। वो देखिए सर, मणि ब्रो, मणि।